फ्राई करके दिखा रहे हैं, जो खांसी का अचूक दवा है। ठंडा के दिन में तो ऐसे भी लोग को सर्दी जुकाम खांसी होते ही रहता है और कितना भी दवा खाओ ठीक नहीं होता है। तो अमरूद खाने से खांसी हो जाता है, लेकिन अगर आप इस तरह से खाएं अमरूद को तो खांसी कितना भी पुराना हो ठीक हो जाएगा। तो एक बड़ा सा अमरूद लिए हैं, उसको हम धो लिए हैं और छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। अब 1 चम्मच घी लिए हैं हम। घी गर्म हो गया है तो इसको हम भून लिए हैं। 2 मिनट तक इसको हम मीडियम फ्लेम पर भूने हैं। ये मेरा अमरूद भुना गया। इसमें हम थोड़ा सा आधा चम्मच काला नमक डालेंगे। आप चाहे तो गोल मिर्च भी कूट के डाल सकते हैं। और इसको हम अब 1-2 बार चला के निकाल लेंगे। और इसको सुबह सुबह ही खाइए, शाम में नहीं। और लगातार 3-4 दिन अगर खाएंगी तो खांसी, कैसा भी खांसी हो, ठीक हो जाएगा। खांसी का अचूक दवा है ये, एक बार आजमा के देखिए।